ஜானகந்திராமதஸ ஞானாஞ்சனசலகையா சக்ஷுருன்மீலிதம் யேன தஸ்மை ஸ்ரீகுரவே நமஃ. குரவே கௌரச்சந்திராய ராதிகாய ஸ்ததாலயே கிருஷ்ணாய கிருஷ்ணபக்தாய தத்பக்தாய நமோ நம. வாஞ்சாகல்பதருபஸ்ஸ கிருபாசிந்துபயவச பதிதானங் பாவனேபோ வைஷ்ணவேபோ நமோ நம. நம் மகாவதன்யாய கிருஷ்ணப்ரியமப்ரதாயதே கிருஷ்ணாய கிருஷ்ணசைதன்ய நாம்னே கௌரதுஷே நம. ஹே கிருஷ்ண கருணா சிந்தோ தீனபந்து ஜகத்பதே கோபீஸ்ஸ கோபிகா காந்தோ ஸ்ரீராதாகாந்த நமஸ்துதே. தப்த காஞ்சன கௌராங்கி ராதே விருந்தாவனேஸ்வரி விருஷபானுசுதே தேவி பிரணமாமி ஹரி பிரிய விருந்தாய துளசிதேவை பிரியாய கேசவச்ச கிருஷ்ண பக்தி பிரதி தேவி சத்தவதை நமோ நம. ஸ்ரீ கிருஷ்ண சைதன்ய பிரபு நித்யானந்த ஸ்ரீ அத்வைத கதாதர ஸ்ரீவாசாதி கௌரபக்த விருந்த. ஹரே கிருஷ்ண ஹரே கிருஷ்ண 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 ஹரி ஹரி, ஹரே ராம ஹரே ராம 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 ஹரி ஹரி. சர்வப்பிரதம் மிரு குருபாத பத்ம நித்தலீலா பிரவிஷ்ணு விஷ்ணு பாத அஷ்டோதரசத ஸ்ரீ ஸ்ரீ ஸ்ரீமத் பக்தி ஸ்ரீரூ சித்தாந்தி கோஸ்வாமி மகாராஜி கே சரண கமல மே அனந்த கோடி சாஷ்டாங்க தண்டவத் பிரணாம் கர்த்தா ஹூம். தத்பஷாத் மிரு சிக்யா குருபாத பத்ம நித்தலீலா பிரவிஷ்ணு விஷ்ணு பாத அஷ்டோதரசத ஸ்ரீ ஸ்ரீ ஸ்ரீமத் பக்தி வேதாந்த ஸ்ரீலா நாராயண கோஸ்வாமி மகாராஜி கே சரண சரஜ மே ஸ்ரத்தா புஷ்பாஞ்சலி அர்ப்பண கர்த்தா ஹூம். உபஸ்தித வைஷ்ணவ வைஷ்ணவி சபி க சரணமே ஜதாயோக்ய பிரணாம் கர்த்தா ஹூம். ஹரே கிருஷ்ணா ஹரே கிருஷ்ணா. ஹம் லோக் ஸ்ரவண கர ரஹே தே கிருஷ்ணா ஜப் விஸ்ராம் கர ரஹே தே கர்த்தே சமய உன்னே ராத் ராத் கோ 12 பஜே அப்னா கிடக்கி கோ கோலே கிடக்கி கோ கோல் கர்க்கே உன்னே பூர்ண சந்திரமா கோ தர்சன கியா. தர்சன கர்த்தே ஹுயே உன்னே ஜோ கோபியோ கோ பஹலே உன்னே வரதான் தியா தா, இஸ்லிய ஹம் பஹலே சுனே தே பகவான் அபி தாராத்ரி. தாராத்ரி மத்லப் ஹம் லோகோ நே உஸ்கா தீன் அர்த்த சுனா தா. பஹலா நம்பர் தா கோபியோ கோ ஜோ வரதான் தியா தா, தும் லோகோ கோ சாத் மே மே ராஸ் கருங்கா. தாராத்ரி மத்லப் ஜப் பகவான் ராஸ் கர்னே ஜா ரஹே தே ஏக சாத் மே. ஜகத் கா நியம ஹே, பாரத் மே 6 ரித்து ஹோதா ஹே, ஆர் ஹர் ரித்து மே ஆப்கோ பதா சல ஜாயேகா யே கிரீஷ்ம ரித்து ஹே 2 மஹீனா, யே சரத் ரித்து ஹே, யே வர்ஷா ஹே, யே ஹேமந்த் ஹே, யே சீத் ஹே, யே பசந்த் 2-2 மஹீனா ஹோதா ஹே. ஜகத் கா நியம ஹோதா ஹே கேவல் ஏக ரித்து ஹீ பிரகட் ஹோதா ஹே, தண்டா ஹோ நீ தோ கரம் ஹோ நீ தோ பசந்த் ஹோ. லேகின் அபி கிருஷ்ண சேவா கே லியே சாரி ரித்து ஏக சாத் மே பிரகட் ஹோ கே, ஆர் விசேஷ கர்கே பிரஜ மே சீரா பசந்த் ஹே. வஹா பர் கிஸ்கோ பூக் நீ லக்தா, கிஸ்கோ தண்டா நீ லக்தா, கிஸ்கோ கரிம நீ லக்தி, வஹா பர் சீரா பசந்த் ஹே. இஸ்லியே தாராத்ரி மத்லப் ஏக சாத் மே கிருஷ்ண சேவா கே லியே சாரி ரித்து ஏக சாத் மே பிரகட் ஹோ கே ஹே கர்தே. தீஸ்ரா நம்பர் தாராத்ரி மத்லப் கிருஷ்ண கதே, இஸ்லியே ஸ்ரவண கியா தா கோபியோ கி ஜோ உமர் ஹே, ஏக ஹே பிராக ஜௌவன் மத்ய ஆர் பூர்ண ஜௌவன் ஹே. ராஸ் தபி கர சக்தே ஹே ஜப் கோபியோ கி உமர் கோ ஜப் உன்னே தேகா ஏக்தம் பூர்ண ஜௌவன் அவஸ்தா ஹே, தபி யே லீலாவோ கோ கிருஷ்ண கர சக்தே ஹே. இஸ்லியே யே சப் சீஜ் கோ தேக் கர்கே கிருஷ்ண பன்சி பட் கோ ஆய், பன்சி பட் கோ நீச்சே ஆ கர்கே கடே ஹோ கர்கே உன்னே பன்சி தோனி உன்னே கியா. இஸ்லியே ஹம் லோகோ நே பஹலே பஹுத் குச்சு சுனா தா, அபி யஹா பர கஹ ரஹே ஹே. பலே திருஷ்ட்வா குமுத பந்த
मखंड मंडलम रमण नाभ नभ कुंकुमारणम बनन तत्कोमल गोभी रंजितम जगौ कलौ बाम दृशा मनोहरम। कहते ये एक एक श्लोक के ऊपर में श्री जीव गोस्वामी और श्री सनातन गोस्वामी इन लोगों ने बड़े सुंदर सुंदर टीका किया। और श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बोले दृष्ट्वा कुमुंद मंडल मखंड मंडलम, कृष्ण उन्होंने पूर्ण चंद्रमा को दर्शन किया, देखा तो पूर्ण चंद्रमा को लेकिन कृष्ण को उद्दीपना किया हो जाए। बोले राधा रानी की मुख कमल, राधा रानी के मुख कमल कैसे है, जैसे पूर्णिमा का दिन चंद्रमा पूर्ण रूप में प्रकट होता है, सोलह कला है उसमें, सोलह कला कला है। अभी कहते राधा रानी के अंदर में हाँ, राधा रानी कौन है, कहते ये गांधर्वी का है, गांधर्व समस्त गंधर्व विद्या में जो निपुण है, सारे सर्वगुण संपन्न है। अभी राधा रानी की पूर्ण मुख चंद्र का कृष्ण का स्मरण हुआ है, इसलिए हम पहले सुने थे बोले अशेष हाव भाव धीर हीर हार भूषिते प्रभूत सात कुंभ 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 सुस्तनी प्रशस्त मंद हास्य चूर्ण पूर्ण सौख्य सागरे कदा करी शशिय माम कृपा कटाक्ष भाजनम। इसलिए राधा रानी को अंदर में एक साथ में हाव भाव धीर हीर हार ये सारे भाव एक साथ में श्री राधा रानी में ही सारे भाव प्रकट होता है, हैं? इसलिए राधा रानी की मुख कमलों को याद होते ही कद रमण नाभम, कद भगवान को रमण करने की इच्छा हुआ, इच्छा हुआ तो भगवान ने कहते बनंच तत् कोमल शोभित रंजितम जगौ का कलौ बाम दृशा मनोहरम। इसलिए उन्होंने विशेष करके वृंदावन धाम को शोभा को देख करके कृष्ण ने अपना बंसी से कहते जगौ कलौ बाम दृशा मनोहर, कहते कृष्ण बंसी में कौन सा शब्दों को उन्होंने उच्चारण किया है, कहते क्लीम, इसमें आता है जगौ कलौ क ल बाम दृशा मतलब ई और मनोहरा, कहते मन के अधिष्ठात्री देवता चंद्रमा है, इसलिए उसमें क ल ई चंद्र और बिंदु, उसमें उन्होंने कौन शब्द को उच्चारण किया, बोले उन्होंने क्लिंग शब्द को उन्होंने उच्चारण किया, उच्चारण किया तो क्लिंग शब्द को, लेकिन ये क्लिंग जो अक्षर है ये ऐसे एक अद्भुत अक्षर है, लेकिन ये सब के सब अपना अपना नाम को श्रवण कर रहे थे। राधा रानी सुन रही थी बंसुरी से केवल राधे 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 निकल रहा है, हैं? इसलिए हमारे उड़िया उड़िया में कीर्तन है वृंदावन बंसी के बजाइला से राधा राधा नम राइला वृंदावन बंसी के बजाइला, ये उड़िया में कीर्तन है। कहते वृंदावन में किसने बंसरी बजाया, जो बंसी ध्वनि से केवल राधे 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 नाम आ रहा था, है? सब सखियां अपना अपना नाम को सब सखियां श्रवण कर रही थी। तो यहाँ पर जो हमारे गोस्वामियों ने बंसी की बहुत कुछ बात बताई, भगवान की एक है मुरली है, एक है बंसी है और एक है वेणु, ये तीन भगवान की, इसका अलग अलग नाम है, कोई तो बांस से बनता है बंसी, कोई बनता है मणि में, कोई बनता है सोने में, और उसमें जो छिद्र अलग अलग छिद्र भी बताए, किसमें कितने छिद्र, किसमें कितना छिद्र है, कौन छिद्र से बंसी की आवाज निकलने पर वो राधा रानी के जब वो बुलाते हैं तब उस समय कौन सा बंसुरी बजाते हैं, जब उन्होंने गैया के लिए बुलाते हैं कब कौन सा बंसी बजाते हैं, और बंसी ध्वनि में कहते एक होता है सर्वभूत मनोहर और एक होता है गोपीभूत मनोहर, जब कृष्ण चाहते हैं सबके सब ये बंसी ध्वनि को सुने उस समय सबके सब ये बंसी ध्वनि सुनते हैं, जब कृष्ण चाहते नहीं ये बंसी ध्वनि केवल ब्रज गोपियों के लिए ये बंसी ध्वनि है तब केवल उसी समय गोपियां ही सुनती और कोई नहीं सुन सकती,
इसलिए कद बंसी भट्ट को नीचे खड़े होकर के उनने जो बंसी ध्वनि की, कहते तो बंसी ध्वनि कौन सा था, बोले ये था केवल गोपीभूतम मनोहर, केवल उनने गोपियों को बुलाया, नहीं तो अगर सर्वभूतम मनोहर होता है ना, पूरा ब्रज सब घर बार छोड़ कर आ जाते बंसी भट्ट को नीचे। इसलिए उन्होंने केवल गोपियों को बुलाया थे, इसलिए वहाँ पर केवल गोपियाँ ही वहाँ पर आई और कोई नहीं आई। इसलिए कहते कुमुद बंतम, उसमें बताए भले जैसे रात को जब चंद्रमा का किरण पड़ता है, कहते एक फूल जिसका नाम कुमुद फूल है रात में जो लीली फूल है वो खिलता है, लेकिन कु मतलब होता है पृथ्वी, मुद मतलब ये पृथ्वी को जो आनंद प्रदान करती हैं, बोले कौन पृथ्वी को आनंद प्रदान करती हैं, बोले राधा रानी। इसलिए राधा रानी ही ये पृथ्वी को आनंद प्रदान करते हैं। इसलिए उसको बाद में कहते हैं निसम गीतम तदनंग वर्धनम ब्रजस्त्रीय कृष्ण गृहीत मानसा आजग्मन्रन्नाम मलखीतोद्यमा सजत्र कांता जवलोल कुंडला। बोले निसम गीतम तदनंग वर्धनम, जब कृष्ण बंसी ध्वनि की उसी समय में वो बंसी ध्वनि गया, तब तो उदाहरण देते हैं विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर, तब देखना जो चोर का सरदार होता है वो कहीं चोरी करने नहीं जाता है, वो अपना स्थान में बैठता है, वो अपना चेले चापाटियों को भेज देता है, जाओ जा करके सारे लूट लाट करके सारे पैसा को लाओ और मेरे पास में जमा करो। बोले ये चोर का सरदार कौन है, बोले कृष्ण है। इसलिए वल्लभाचार्य पूरा एक अष्टक लिखते हैं जिसका नाम चौराग्रगन्नम, बोले अनेक जन्मा जित पाप चौरम चौराग्रगन्नम पुरुषम नमामि है। इसलिए कृष्णा क्या करते हैं, कहते अनेक जन्म का जो पाप को उसको चोरी करते हैं और मन को चोरी करते हैं, हृदय को चोरी करते हैं, पाप को चोरी करते हैं, इसलिए सब सबसे बड़े चोर कौन है, बोले कृष्ण है। चौराग्रगण्यम बोले चोर में सबसे बड़े चोर कृष्ण है। अभी वो मालिक है और उनको चले चापाटी को उन्हें भेज दिया, कृष्ण एक जगह पर बैठ करके बोले जाओ माल लूट करके लाओ हैं। अभी कहते ये चोर कौन है, बोले निसम गीतम तदनंग वर्धनम, कहते चोर है भगवान जो बंसुरी बजाए ये बंसी ध्वनि यही चोर है। अभी उन्होंने गए चोरी करने के लिए, बंसी ध्वनि बजाए वे चोरी करने के लिए गए, अगर चोरी करने के लिए अगर कोई घर में आए और देखे तुम्हारे घर खुला हुआ है उसको तो और मौका मिल जाएगा, बोले वाह बढ़िया है एकदम पूरा दरवाजा खुला हुआ है फिर क्या किया प्रवेश करेगा और सारे माल को लेकर चला जाएगा। इसलिए कृष्ण जब अपना बंसी ध्वनि को भेजे बोले जाओ सब माल लेकर के आओ, बोले सबसे माल कौन सा माल है, कहते प्रेम धन। इसलिए प्रेम धन धन, इसलिए महाप्रभु कहते हैं प्रेम धन बिना मोर दरिद्र जीवन दास करी देह मोरे कृष्ण प्रेम धन। जगत में सबसे बड़ा धन क्या है, बोले प्रेम धन है। इसलिए मीरा कहती हैं ले लो रे कोई राम का प्यारा आवाज लगाऊं गली गली राम नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली जिन जिन ने यह मोती लूटे वे सब माला माल हुए माया के जो बने पुजारी आखिरी वो कंगाल हुए सोना चांदी माया बालो मैं समझाऊं गली गली कृष्ण नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली। इसलिए असली धन कौन सा धन, बोले प्रेम धन है। अभी कहती ये प्रेम धन रहता है कहाँ पर, बोले भक्तों का हृदय में, और सबसे बड़ा प्रेम किसके हृदय में है, यद्यपि सब भक्तों के हृदय में प्रेम है, शांत रस में भी है दास्य रस में भी है
सख्य रस में भी है, वात्सल्य रस में भी है और मधुर रस में भी है। सब रस में प्रेम है, होने पर भी वो सर्वश्रेष्ठ प्रेम धन किसको हृदय में, बोलिए मधुर रस है। और मधुर रस किसका अंदर में, बोले गोपियों के अंदर में, राधा रानी के हृदय में वो प्रेम धन है, सबसे बड़ा धन वो रखा हुआ हृदय में। इतने में कृष्णा की बंसी ध्वनि रूपी चोर आया और क्या किया, देखा दरवाजा खुला हुआ, बोले कौन सा दरवाजा, बोले ये कान खुला हुआ है, ये कान रूपी दरवाजा में प्रवेश किया, प्रवेश कर कहाँ गया, बोले हृदय में चला गया। और हृदय में जो गोपियों के हृदय में जो कृष्णा का प्रति जो प्रेम धन था, अभी उन्होंने उसको पकड़ा धन को, सारे जितना था हीरे जवाहरात और जितने सोने चांदी, जितना रूबल और जितने हीरो फीरो था, सबको उन्होंने इकट्ठ किया। और इकट्ठ करके जिंदगी में सारे जितने संपत्ति कमा कर रखे थे और सारे को इकट्ठा किया, पुटली बांध और लेकर भागे। अगर तुम्हारे घर में कोई आए, जिंदगी का तुमने जो संपत्ति कमाया था सारा जीवन काम करते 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 करते, अगर वो धन को अगर कोई लेकर चला जाएगा फिर क्या करोगे बताओ? हाँ, फिर उसको पीछे पीछे भागोगे, यार भैया हमारी जिंदगी का सारे लूट गया, हाँ जीवन का सारे लूट गया, उसको पकड़ो पकड़ो, भागो भागो उसको पीछे। इसलिए यहाँ पर कहते निसम गीतम तदनंग वर्धनम, भगवान की बंसी ध्वनि जा करके कहते गोपियों के हृदय में कान रूपी दरजा में प्रवेश करते, जब हृदय में गया क्या हुआ, बोले तदनंग वर्धनम, उनके हृदय में कृष्ण का प्रति जो प्रेम था ना, अभी बंसी ध्वनि सुनते ही उदाहरण दिया, जैसे उनके हृदय में जैसे उनका कृष्ण प्रति प्रेम रूपी बीज अंकुर था, हाँ बीज अंकुर था, लेकिन बंसी ध्वनि क्या किया, उसमें पानी का काम कर दिया। अगर पानी दे दो क्या होगा, फिर उसमें अंकुर आ जाएगा, फिर उसमें दो पत्ते आ जाएगी, उसमें टहनी आ जाएगी, फिर उसमें सुंदर फूल आ जाएगा, फिर उसमें सुंदर फल आ जाएगा, है। इसलिए हृदय में उनकी जो बंसी ध्वनि गई, जाते ही उनके हृदय में है जो कृष्ण का प्रति प्रेम था, वो धीरे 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 बढ़ते बढ़ते एकदम पूरा फल रूप धारण कर लिया, है फल रूप धारण कर लिया। तो इतने में सबके सब कृष्ण के प्रति दौड़ने शुरू कर दिया कि सारी संपत्ति चोरी हो गई हृदय की बंसी ने, फिर उनको पीछे सबके सब दौड़ पड़े। जो दौड़ पड़े, बोले उसी समय कोई किसी को देख नहीं रही थी, बोले क्यों नहीं देख रही थी, हाँ कारण किया, बोले कारण ही बताया ना, जैसे तुम्हारी सारी संपत्ति लूट गई, जब लूट गई जब उसको पीछे भागोगे, भैया सारी संपत्ति चली गई, हमारी सारी संपत्ति जिंदगी के चली गई, अब किसके प्रति तुम्हारी होश ही नहीं रह जाएगी, कौन किया कर रहा है नहीं कर रहे, किसके प्रति होश ही नहीं रह जाएगा, उसको पीछे पीछे भागोगे। इसलिए कोई किसी को देख नहीं रही थी, सबके सब बंसी ध्वनि को पीछे सबके सब वो भाग रही थी, है। इसलिए कहते आजगमरन्न अलखित तो उद्यमा सजत्र कांत जबलोल कुंडला, कहते वो कान में बड़े सुंदर कुंडल पहन रखी थी, कुंडल जोर जोर से एक कुंडल हिल रहा था, बोले आजगमू। यहाँ पर श्री सुखदेव गोस्वामी यहाँ पर कह रहे हैं ये सबके सब आ रही हैं, सबके सब आ रही हैं, वो ये नहीं बता रहे हैं सबके सब कृष्ण के प्रति जा रहे हैं। बोले ऐसे क्यों, बोले से सुखदेव गोस्वामी भी ये कोई साधारण नहीं, इसलिए श्री कवि कर्णपुरु कहते हैं, बोले प्रिया सुख श्री वृषभानुजाया पवित्र चंचो प्रिय चुंबनेना एकांत करस्य रहस्य पाठी निकुंज प्रसाद सदा निवासी। कहती तुता कौन है, बोले प्रिया सुख श्री वृषभानुजाया, बोले राधा रानी की ये प्रिय सुख है, राधा रानी जिसको अपना हाथ में बैठा करके अना रखी दाना खिलाया करती थी, हैं उसको कृष्ण नाम पढ़ाया करती थी, बोलती थी बोले तो कृष्ण कृष्ण, वो भी बोलती थी कृष्ण कृष्ण, है। इसलिए कभी कभी राधा रानी उसको कृष्ण स्वरूप मान करके कभी कभी उसको चुम्बन करती थी, जब चुम्बन करती थी अभी राधा जी की जो अधरा मृत उसकी थोंट में लगा हुआ है, इसलिए
यहाँ पर प्रश्न होता है, जब श्री परीक्षित महाराज ने प्रश्न किया श्री सुखदेव गोस्वामी को, वहाँ पर तो सबके सब बड़े बड़े ऋषि लोग बैठे हुए थे, सुखदेव गोस्वामी सबसे छोटे थे, उनको पिताजी थे, उनको पिताजी कोई 100 साल, 2 साल, 5 साल, कोई जटाजूट दाढ़ी और कोई हाँ इतने, लेकिन जो कथा जो सुने हैं ना सबसे छोटे बालक से, कहीं आता है 12 साल का, कहीं आता है 16 साल का, सबसे जो छोटा बच्चा उनसे ही कथा सुन रहे थे। बोले क्यों, वहां पर तो इतने बड़े बड़े थे, उनसे क्यों कथा नहीं सुन रहे थे, इनसे क्यों कथा सुन रहे थे? कारण है राधा रानी की वो अधरा मृत तो उसको थोट में लगा हुआ, इसलिए जब वो कथा सुनाया करता था, वो कथा कैसे कथा है, राधा जी के अधरा मृत तो युक्त कथा है। इसलिए राधा रानी कौन है, कितना वैदग्ध सिंधु, रनु रागयिक सिंधु, वात्सल्य सिंधु, रतिसांद्र कृपायिक सिंधु, श्री राधिके स्फुरतु मे रस केलि सिंधु। राधा रानी के लिए बताए जैसे 7 समुद्र है, 7 समुद्र है, इकु समुद्र, लवण समुद्र, शराब का समुद्र और घी का समुद्र, मधु का समुद्र और दूध का समुद्र है, जैसे 7 समुद्र है, कहते राधा रानी के अंदर में भी वो सारी रस समुद्र राधा रानी के अंदर में, सारे समुद्र राधा रानी के अंदर में, कृपा के समुद्र, वात्सल्य के समुद्र, अनुराग की समुद्र, प्रेम की समुद्र है, इसलिए रस की समुद्र, वैदग्ध का समुद्र, सारे रस राधा रानी के अंदर में, इसलिए उनकी थॉट में जो लगा हुआ राधा जी के अधरा मृत वो कथा, राधा जी की अधरा मृत युक्त वो कथा थी। इसलिए बोले प्रिया सुख श्री वृषभानुजाया, ये प्रिया सुख राधा रानी की, और निकुंज प्रासाद सदा निवासी, कहते राधा रानी के जो निकुंज महल में हर समय उसमें ये निवास करने वाले, ये श्री सुख है, ये कोई साधारण सुख नहीं। इसलिए कहते श्री सुखदेव गोस्वामी भी एक गोपी रूप में, एक राधा रानी के सखी रूप में वो रास में ही विद्यमान है, इसलिए वो कह रहे हैं आजगमो, देखो ये सब कैसे गोपियां आ रही हैं, सब कैसे गोपियां आ रही हैं यहाँ पर है। निसम गीत तदनंग वर्धनम ब्रज स्त्री कृष्ण गृहीत मानसा है, कहते कृष्ण गृहीत मानसा, इसलिए ग्रह 9 तरह का ग्रह है ना, कहना शनि सोम मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनि, ये 9 तरह का ग्रह है, किसको पर शनि ग्रह लग जाता है ना सब सब शांत कर देगा, सब खत्म कर देगा तुम्हारे शनि ग्रह किसको पर लग गया तो उसको रुपया पैसा स्त्री बेटा बेटी सब उसको खत्म भीख मांगते रहेगा, कुछ मिलेगा नहीं उसको, शनि ग्रह अगर किसी लग जाए, इसलिए सब ग्रह एक एक अलग अलग ग्रह है, लेकिन 9 तो ग्रह है लेकिन 10वां ग्रह भी है। अच्छा, 10वां ग्रह कहते तब तक ये ग्रह तुम्हारे पीछे पड़ेंगे जब तक तुम्हारे ऊपर में ये 10वां ग्रह काम नहीं करता है। बोले वो क्या है, बोले कृष्ण गृहीत मानसा, जो 10वां ग्रह है कृष्ण रूपी ग्रह, कृष्ण गृहीत मानसा, जब कृष्ण रूपी ग्रह किसको पर लग जाए ना ये सारे ग्रह अपने आप शांत हो जाता है, ये तो सबसे बच्चा है, ये सबसे बढ़िया ग्रह है, है? इसलिए बोले प्रहलाद के ऊपर में ये 10वां ग्रह था है? गोपियों के ऊपर में और आप सबको ऊपर में 10वां ग्रह है 9वां ग्रह नहीं, सब तुमको ऊपर 10वां ग्रह है, और ये ग्रह आ जाए ना और सब ग्रह भाग जाते हैं, कहते भैया और हमारा कोई काम नहीं होगा, चलो यहाँ से भागो। इसलिए कहते कृष्ण गृहीत मानसा अजमन अन्य अलखित उद्यमा सजत्र कांता जवलोल कुंडला। इसलिए जब उन्होंने सबके सब गोपियां जब जा रही थी तब यहाँ पर 3 श्लोकों के द्वारा वो वर्णना कर रहे हैं कृष्ण। यहाँ पर एक अच्छे उन्होंने उदाहरण दिया, वहां पर बहुत अच्छी बात बताए, कहते वो लोग जब गोपियां जा रही हैं, अब लोगों ने कठपुतला देखो नाच देखो, कठपुतला की नाच देखे हो, पुतला की नाच देखे हो, देखना वो हाथ में है, कदो हाथ में ऐसे हिलाते रहते और वो नाचते रहता है, वो नाचते रहते हैं और उसके हाथ से अंगुल से धागा बंधा हुआ रहता है, वो जैसे जैसे करता है नाचता है। इसलिए कहते हैं यहाँ पर गोपियां जब कृष्ण बंसी ध्वनि की, वो बंसी ध्वनि कान में प्रवेश किया, कहते वो कैसे जैसे
जैसे वो अंगुली, जैसे अंगुली चलाने पर जैसे पुतला नचती है ना, उसी तरह जो कृष्णा उनको, जिस रूप में कृष्ण उनको नचा रही थी, वो गोपियां वैसे ही काट कट पुतला जैसे गोपियां नाच रही थी, वैसे ही नाच रही थी। हाँ, इसलिए क्योंकि कृष्ण गृहीत मानस है ना, शरीर का सबसे मेन वस्तु होता है मन, मन है। अगर तुम्हारी मन अगर नहीं, मन अगर कहीं चला गया, फिर तो तुम्हारा सब कुछ गया है। मन ही मेन है, मन ही मेन, सारे इंद्रियों में जो मुख्य इंद्रिय मन इंद्रिय है, और यही मन ही सबका कारण है, बंधन का कारण है, यही मुक्ति का कारण है। इसलिए कृष्ण ने किया क्या, उनको मन को चोरी करके ले गए, बस चोरी करके ले गए। इसको बाद में तीन श्लोकों को द्वारा यहाँ पर बता रहे हैं, उसी उसी समय में गोपियां क्या कर रही थी, कृष्ण क्यों ये गोपियों के प्रति इतना रीझ क्यों गए। हाँ, इसलिए कृष्णा लास्ट में कहते हैं ना, ब्रह्मा जैसे परमायु लेकर के भी मैं तुम्हारी ऋणी को कभी चुका नहीं सकता हूँ। हाँ, तुम लोगों ने जो मेरे लिए किया हो, तुम्हारे जो त्याग है मेरे लिए, वो त्याग अद्भुत त्याग है, वो त्याग किया उन लोगों ने। तब ये तीन श्लोक में उनके त्याग की बात करते हैं, कितने बड़ी त्याग था। हाँ, क्या क्या त्याग उनने किया है। बोले परी बेसयंतम स्तद्धित्वा पाययंतम शिशुंग पयम शुश्रषयंतम पतिन काश्चित असनंतो कृपाल भोपय। बोले दुहंत अभयो कश्चित दोहम हित्वा समुत्सुका पयोधी श्रीतस संजाम मनुद्वास्या पराम जजुः। यहाँ पर कह रहे हैं दुहयंतम अभयो कश्चित दोहम, उस समय कोई गो दोहन कर रही थी है? इतने में कृष्ण की बंसुरी की आवाज पड़ी कान में है? उस समय में। और कोई क्या कर रही थी, कहते कोई दूध को गर्म कर रही थी, कोई गोदहन कर रही थी, और कोई गुरु को है, कोई दूध को कोई गर्म कर रही थी। बास कृष्ण की बंसी ध्वनि सुनते ही वो जो गोदहन कर रही थी, बास बीच में वहीं रुक गई, वहीं से भागने लगी। जो दूध को गर्म कर रही थी है, दूध आधा गर्म हुई, अभी गर्म पूरा नहीं, अभी नीचे आग जल रही है, वो उत्तल कर गिर जाएगा कि नहीं जाएगा, उन्होंने ये चीज नहीं देखा, उससे ही वहीं पर भागे। बोले ये कहते कहते इससे भी श्रेष्ठ एक गैया दोहन करना, दूध उतलना, उसका जितना महत्व, बोले उससे ज्यादा महत्व क्या है। कहते परी बेसयंतम तद्धित्वा, अगर कोई खाना खा रहे हैं, आप उसको खाना खिला रहे हो, रोटी दिए हो, अभी तुमने सब्जी दिया ही नहीं पति को है, केवल रोटी दिया सब्जी नहीं दिया, बस फिर थोड़ी बीच में थोड़ी भाग जाओगे, भागते नहीं जाओगे ना। लेकिन इतने में कृष्ण की बंसी की आवाज हुई तो वो रोटी दिए, चावल दिए, सब्जी नहीं दी, उस समय भाग जाए हैं। फिर उस समय में पाय अंतम शिशुंग पय, कोई बच्चे को दूध पिलाने जा रही थी हैं, उससे भी ज्यादा महत्व है। बड़े व्यक्ति को खाना खिला रहे हैं वो कोई बात नहीं, लेकिन अभी छोटा बच्चा, अभी वो भूख में तरस रहा है, रो रहा है, लेकिन आप उसको दूध पिलाने के लिए जा रहे हो, उस समय थोड़ी भाग जाओगे, बच्चे को थोड़ी भाग जाओगे, भाग नहीं सकते हो, क्योंकि तो छोटा बच्चा है ना, वो तो दूध वगैरह तो प्राण चली जाएगी। लेकिन इतने में बंसी की आवाज सुनी तो बच्चे को दूध क्या पिलाएगी, भाग गई वैसे। हाँ, यहाँ पर कह रहे हैं कि तो बच्चे किसकी बच्चे थे, भले गोपियों के बच्चे नहीं थे, ये दूसरे दूसरे के बच्चे थे। हाँ, इसलिए यहाँ पर जो शब्द है शिशुन पय, इसलिए स्तनपान नहीं करा रहे हैं, शिशु को दूध पिला रही थी हैं, दूध पिला रही थी, इसलिए अपना बच्चे नहीं, वो दूसरे के बच्चे को वो दूध पिला रही थी। इतने में बंसुरी की आवाज पड़ी तो उन्होंने उसी समय में त्याग दे दिया। बोले उससे ज्यादा महत्व क्या है। बोले सुरसुर सयंतम पतिम, कहते उससे भी ज्यादा महत्व है, शिशु से उसको ज्यादा महत्व है पति, जो पति को खाना खिला रहे थे। बोले क्यों, कहते जो पतिव्रता नारी होती है ना, कहते वो पति को परमात्मा मानती है, हमारे जो हिंदू संस्कृति में पति ही परमात्मा स्त्री के लिए है, इसलिए पति का सेवा कभी छोड़कर नहीं जा सकता। इसलिए बाद में ना, बाद में कृष्णा
हम उनको एक स्टोरी सुनाएंगे, बोले देखो पतिव्रता धर्म को जाजन करने वाले स्त्री में कितने शक्ति है। कृष्ण स्वयं कथा सुनाएंगे, बोले एक समय एक पति पत्नी के जंघे के ऊपर सर रख करके सो रहा था, और थोड़ी देर पहले उन्होंने चूल्हे में उन्होंने खाना बनाए। अभी चूल्हे में आग धधक रही है, गैस तो पहले थी नहीं, लकड़ी से खाना बनती थी कंडे से, अभी वो आग धधक रहे हैं। घर में एक बच्चा था जो बच्चा केवल घुटन पर ही चलना सीखा, अभी उसको चलना सीखा ही नहीं। इतने में वो सो रहा था, जग गया। जग गया तो घुटन पर चलते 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 जो आग जल रहा था चूल्हे में, इसको पास में गया और गिरने वाले चूल्हे में। अभी जो पत्नी थी ना, वो तो बड़े दुविधा में पड़ गई, बोले क्या करनी चाहिए, बच्चा तो अभी चूल्हे में गिर पड़ेगा और मैं इसको रक्षा करनी चाहिए, लेकिन पति मेरे जंघे के ऊपर सर रख करके सो रहे हैं। अगर बच्चे को रक्षा करने के लिए जाऊंगा तो जो पति सो रहा है उसको नींद खराब करना पड़ेगा, और मैं एक पतिव्रता नारी हूं। पतिव्रता नारी का धर्म, पहला धर्म है पति की सेवा करना। पति ही पत्नी के लिए परमात्मा है, इसलिए इसलिए मेरे सेवा करना। अगर मैं इसको नींद खराब कर दूंगा तो फिर मेरी पतिव्रता धर्म नष्ट हो जाएगी। अभी तो बड़े दुविधा में पड़ गई, बोले बच्चे को रक्षा करना श्रेष्ठ ना पति की सेवा करना, बोले पति की सेवा करना। पहला संबंध पति से, बच्चे से नहीं, इसलिए भले ही बच्चे मर जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं पति सेवा नहीं छोड़ूंगी। देखते देखते वो बच्चा चूल्हे में गिर पड़ा। अभी तो उसको मन में खिलबिल खिलबिल मच गया, बच्चे आग में गिर पड़ा, लेकिन तब भी पति का नींद उसने खराब नहीं की। थोड़ी देर बाद में पति की आग खुली, बोले लाला कहाँ है, बोले लाला तो चूल्हे में गिर पड़ा। बोले तुमने बचाया नहीं, बोले आप मेरे जंघे के ऊपर सर रख करके सो रहे थे, फिर आपका नींद खराब हो जाता इसलिए जगाया नहीं। बोले चलो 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 देखते हैं, और वहां जाकर देखा इसकी जो पतिव्रता धर्म में इतने शक्ति होती थी पहले, हाँ इतने शक्ति, पतिव्रता धर्म में इतने शक्ति होती थी इसकी, धर्म को सामने जो अग्नि उसका जो दाहक शक्ति मतलब बंद हो गया है, वो स्तब्धीभूत हो गया। देखा वो बच्चा आग को अंदर में खेल रहा है और उसको आग कुछ भी नहीं किया, बोले क्यों, स्त्री की पतिव्रता धर्म थी ना, इसलिए इसी धर्म में इतने शक्ति है। गए और बच्चे को वहां से उठा करके ले आए। कृष्ण ने कहा गोपियों ने देख लिया जो पतिव्रता धर्म जाजन करते हैं उसमें कितनी शक्ति होती है जाते हो है? इसलिए यहाँ पर ये कह रहे हैं पहले पहले स्त्रियां जो होती थी बड़ी पतिव्रता धर्म जाजन करती थी, हाँ पति के लिए अपना शरीर को त्याग दे देती, पति अगर पहले शरीर छोड़ दी उसमें आग में ही पत्नियां शरीर त्याग दे देती, मतलब इतने उनके अंदर में निष्ठा होती थी। इसलिए कृष्ण कहते क्यों इनको प्रति इतने रीझ गए, कारण क्या, बोले कारण है उन लोगों ने कृष्ण के लिए उन्होंने इतने त्याग दिया है। बच्चे को दूध पिलाना छोड़ दिया, गैया दोहन छोड़ दिया है, छोड़ करके उन्होंने पूरा कृष्ण के प्रति एकदम पागल होकर के सब कुछ छोड़ करके कृष्ण के पीछे भागे, इसलिए कृष्ण इनको प्रति इतने रीझ गए थे। काश्चित है कहते कोई भोजन कर रही थी उसी समय में त्याग दे दिया, त्याग दे करके और क्या कर रही थी, हाँ कहते लिपंत प्रमिजन तो अन्या अंजना काश्चित लोचने व्यत्यस्त्रवस्त्राभरणम काश्चित कृष्णांतिकम जजु। अब इतना समय हो गया चने का, तुम चले जाओ, आप लोगों का गल सुबह ही ना ये, हाँ हाँ ओके, अब 5 मिनट और सुन लेते इसलिए। हाँ कहते कोई क्या कर रही थी, कोई लिपंती है, कोई अपना शरीर में है कुमकुम होता है ना, है अपना शरीर को कुमकुम के द्वारा लेपन करते हैं, कोई अपना अंग मार्जन कर रही थी है, और कोई अपना आंखों में काजल लगा रही थी, एक आंख में काजल लगाए अभी दूसरे आंख में काजल अभी लगा नहीं पाए है, कोई हाँ कहते जिस समय जा रही थी एकदम द्रुत वेग में है
इसलिए जब जा रही थी वो आधा वस्त्र पहनी हुई, वस्त्र भी पूरा नहीं पहनी हुई। इतने में बंसी ध्वनि सुने थे आधा वस्त्र में, उसी समय वस्त्र पहनना छोड़ दी और कोई गले में हार पहन रही थी, कमर में करधनी पहन रही थी। इतने में कमर की करधनी के तो गले में, गले की हार कमर में पहन लिया है। इसलिए सबके सब अस्त्र व्यस्त्र हो गए, हो करके कृष्ण के प्रति दौड़ चले। इसलिए यहाँ पर जो टीकाकार होने सब अलग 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 बात करते हैं। कहते उसमें श्रीधर स्वामी कहते हैं है? परिते जहा करें तहार संपूर्ण तो हो ले निष्फल है ना। कहते कृष्ण के लिए अगर कोई काम करते हो, जैसे उन लोगों ने एक आंख में काजल दूसरे आंख में नहीं पहने, गला की कम जहार को कमरे में कमर कर देने, आधा वस्त्र पहनी हुई थी। यहाँ पर वो कह रहे हैं अगर कोई भगवान के लिए अगर कोई कुछ काम करता है, हैं कोई करता है वो कभी निष्फल नहीं होता है, हैं क्योंकि भगवान की बंसी ध्वनि सुन करके वो सबके सब अस्त्र व्यस्त्र हो गई, इसलिए कोई कभी निष्फल उसमें नहीं होता है। हाँ, करे न कोई गीत, इसलिए गीत गोविंद में हाँ, गीत गोविंद का यहाँ पर एक उदाहरण देख रहे कहते हैं। गीत गोविंद में भी यह वहाँ पर आई है, कृष्ण जब बंसी ध्वनि किए, बंसी ध्वनि करते समय उस समय कई से गोपियों ने अपना वस्त्र को, अपना कपड़े को और सब श्रृंगार को अस्त्र व्यस्त्र कैसे करके करते हुए, उस समय उनकी कोई हुदबुद नहीं रही, मैं क्या कर रही हूँ क्या नहीं कर रही हूँ हैं, कोई उनको हुदबुद नहीं रही। इसलिए उसको श्री रूप गोस्वामी एक नाम देते विभ्रम, विभ्रम मतलब होता है, कहते हैं गले का जैसे हार को कमर में कर देने, गले में पहन लिया, आंख में आंजल लगानी चाहिए आंख में नहीं लगा, और कोई लगा रहे किस जगह पर लगा रही है, इसको कहते विभ्रम, इसको यहाँ पर कह रहे शब्द प्रयोग किया है। इसलिए इसलिए जो जिस अवस्था में थी कहते उसी अवस्था में ही कृष्ण के लिए दौड़ पड़ी। बोले ता बार जमाना पति भी पितृ भी भातृ बंधु भी गोविंदा पहिरता आत्मन न न्यवर्तन्ते मोहिता। ता बार जमाना पति भी, उन कुछ गोपियों की शादी हो चुकी थी हैं, जब शादी हो चुकी थी अगर तुम्हारी पत्नी आधा रात में घर से कोई निकलते हुए जा रहा है, कहते पति कभी भी अपना पत्नी को एकदम बीच रात में कभी भी जाने नहीं देगा, कभी भी जाने नहीं देगा हैं। इसलिए उन्होंने कहते पति ने उनको मना किया, कहते पितृ भी भातृ भी बंधु भी, कहीं पिताजी ने किसको बाधा दिया, कहीं भातृ कोई बंधु बाधा दिया। बोले क्यों बाधा दिया, कारण किया, बोले कारण है यहाँ पर बताए, एक नीति शास्त्र में बताए, कहते जो स्त्रियां हैं ना जब बच्ची हो पिता माता के अधीन में उनको रहनी चाहिए, जब बड़े हो जाए कहते पति के अधीन में रहनी चाहिए, जब बूढ़ी हो जाए बच्चों का अधीन में, बच्चों का अधीन में रहनी चाहिए। इसलिए ये नीति शास्त्र का उपदेश है, हर समय स्त्रियां कभी स्वतंत्र नहीं होती हैं। और पहले तो अभी जैसे आप लोग सब नौकरी करते, पहले तो कोई से कुछ था नहीं, केवल पहले स्त्रियां घर का काम करती थी और पुरुष लोग बाहर का काम करती थी हैं, बाहर का काम करती थी। इसलिए पति कभी भी हैं, पति कभी भी अपना पत्नी की अनादर पति कभी सहन नहीं कर सकता है हैं। इसलिए जिस समय ये गोपियां घर बार छोड़कर जाना चाह रही थी, कहीं पतियों ने बाधा दिया, कहीं भाइयों ने, कहीं हैं उनका बंधु वर्ग ने उनको जाने के लिए मना की। पर अभी प्रश्न है, फिर ये गोपियां चली गई कैसे, ये गोपियां चली गई कैसे, फिर पतियों ने फिर मना नहीं किया उनको, पति तो कभी पत्नी की अनादर रात को बीच में कहीं चले जाए कभी सहन नहीं कर सकता पति हैं, पर चली गई कैसे। बोले इसका कारण बताए, यहाँ पर कारण बताए, कितना क्लेशग्नि सुभदा और क्लेशग्नि सुभदा मोक्ष लघुता कृत सुदुर्लभा सांदर्गान्त पिशात्मा श्री कृष्ण कर्षणि चेष्टा।
श्री कृष्ण कर्षणी। ससा। इसलिए इस भक्ति का तीन, एक एक साधन और एक भाव और एक प्रेम, ये तीनों अवस्था बताया। लेकिन कहते जब कोई साधन अवस्था में, उसका दो लक्षण बताया, क्लेशग्नि शुभदा, मतलब उसका जीवन का साधन अवस्था में जीवन का सब दुख दूर हो जाता है, पाप बीज कूट अविद्या केवल साधन अवस्था में इसका खत्म हो जाती है। पर दूसरा जो लक्षण है शुभदा, शुभदा मतलब सारा दुनिया में उसकी जय जयकार होता है, मंगल मंगल में होता है, सारा दुनिया उसकी पूजा करने लग जाता है। कभी केवल साधन अवस्था में होता है, लेकिन यहाँ पर तो गोपियां सिद्ध अवस्था है, ये गोपियां साधारण तो है नहीं, है ये गोपियां साधारण नहीं, ये स्वरूप सिद्धि के बाद में वस्तु सिद्धि के लिए अभी प्रकट ब्रज में ये जन्म हुए हैं, ये प्रकट ब्रज में जन्म हुए हैं। इसलिए प्रकट ब्रज में जब जन्म हुए ये लोग तो बहुत, फिर इनकी इस पतियों ने बाधा दिए, भाइयों ने बाधा दिया, परिवारों ने बाधा दी, सब बाधा बाधा कैसे आई। तो यहाँ पर कह रहे हैं उसी समय में जो जोग माया ने किया कि गोपियां जैसे मूर्ति और एक मूर्ति बना दी, असली जो गोपियां थी ना, असली गोपी वो तो चली गई, और जो नकली गोपी जोग माया ने नकली गोपी बना दी, बना करके जब वो जा रही थी, पतियों ने कहा खबरदार घर से बाहर निकलोगे तो घुसने नहीं देंगे, टांग तोड़ देंगे, घर से बाहर अगर निकलोगे। लेकिन जोग माया ने दूसरे गोपी बना दी, और गोपी पति को साथ में चले आए घर में। लेकिन पतियों ने क्या सोचा, हमारे गोपियां घर में, ये कहीं कहीं गई नहीं, इसलिए इन लोगों ने कुछ बोले नहीं, नहीं तो ये कभी सज्जा नहीं कर सकते पत्नी कभी घर से बाहर निकले जाए। तो इसलिए भद्रबंधु भी बोले, गोविंदा पहिरता आत्मन न निवर्तन्ते मोहिता। कहते तो वो क्या थी, बोले कृष्ण प्रेम में संपूर्ण रूप में वो लोग मोहित थी, हैं मोहित मतलब उसी प्रेम में संपूर्ण ये डूबे हुए थी। कारण है गोविंद अपहृत आत्मन, जिनके मन को कृष्ण ने संपूर्ण रूप में अपहृत, चोरी करके जिनकी मन को ले गया। अगर किसका मन अगर कहीं चला गया ना, फिर शरीर तो कोई काम नहीं करता है, शरीर कोई काम नहीं करता है शरीर, इसलिए हैं इसलिए हाँ कहते यहाँ पर करते छिलेन कुल बंधु धर्मम दुस्त पूजता त्याग कर या छिलेन। इसलिए कृष्ण इनको ऊपर में इतलिए इसलिए इतना संतुष्ट हुए थे, इन लोगों ने कृष्ण के लिए सब कुछ, कृष्ण के लिए इन लोगों ने सारा दुनिया की सब कुछ उन्होंने त्याग दिया है। बोले अंतर गृहीत काश्चित गोप्या विनिर्गमा कृष्णम तद भावना युक्त दर्जो मिलित लोचना। इसलिए कुछ कुछ को तो चली गई, लेकिन कुछ कुछ जा नहीं सकी। अभी जो चली गई, कहते उनको तो जोग माया मदद कर लिया, तुम लोग चले जाओ कृष्ण के पास में, लेकिन कुछ कुछ को जोग माया ने मदद नहीं किया। कुछ कुछ गोपियों को पतियों ने बोले खबरदार बाहर निकलोगे ना, उनको हैं खबरदार घर में घुसने नहीं देंगे, उनको बाहर जाने नहीं दिया, और उनको रोक दिया। बोले रोके किसको और गए को, बोले गए हुए हैं जिनको पति को साथ में शारीरिक का जिसका संबंध नहीं था, इसलिए वो संपूर्ण शुद्ध थे, हैं शुद्ध थे, जोग माया उनको रक्षा कर रही थी। बोले रोक लिया किसको, बोले रोक लिया उनको जिनको शरीर को साथ में पति का संबंध था, इसलिए वो शरीर झूठा है, वो शरीर अपवित्र हो गया। इसलिए रात रूपी उत्सव में उनका मिलन का उनका अधिकार नहीं, कृष्ण का दिव्य रास क्यों, वो साधारण वस्तु नहीं, इसलिए उनको उन्होंने रोक लिया। जब उनको रोक लिया, अभी रोकने पर वो तो इतने दुखी हो गए, बोले हे प्रभु आज हमको आप दिव्य रास में आज हम सम्मिलित नहीं हो पाए, इसलिए हे प्रभु कृष्ण को जब हृदय से कृष्ण को पुकारा, उनने पुकारा तो क्या हुआ, पुकारते ही उनको जो ये शरीर था यहीं पर रह गया, लेकिन जो आत्म शरीर था ना, वो आत्म शरीर से वो सब के सब कृष्ण के पास में पहुंच गए। तब यहाँ पर विश्वनाथ ठाकुर एक सुंदर उन्होंने उदाहरण दिया है,
जैसे आम होता है ना, हाँ? जैसे माली क्या करता है, जब पेड़ में आम देखता है पुष्ट हो गया पूरा के पूरा, उसको उन्होंने उतार करके ले आता है, ला करके किसी गर्मी जगह पर रख देता है। गर्मी जगह पर रखने पर रखिए, अब गर्मी से वो आम पकता रहता है, और जैसे आम पकेगा ना, जैसे जैसे आम वो क्या करेगा, ले लेकर अपना माली को एक एक करके माली को देता है खाने के लिए। कहते उसी तरह इन लोगों के हृदय में जो कृष्ण के प्रति विरह प्रकट हुई, वो विरह रूपी अग्नि में उनका अंदर में जो कुछ कमियां थी, हैं, जो कुछ कमियां थी वो कमियां दूर हो गई, और ये शरीर को तो यहीं के यहीं रह गया, और आत्म शरीर से ये सब के सब कृष्ण के पास में, आत्म शरीर में कृष्ण के पास में ये सब के सब पहुंच गए। फिर तो कृष्णा उसके बाद में क्या नहीं हुआ, फिर हम कल सुनेंगे ठीक फिर क्या हुआ है। है। निताई गौर प्रेमानंदे हरी हरि हरि बोल। ओके संत श्री हरि, मचा धर्मराज कुलभद्रव्य की कृपा सिंधु भाई वचो पिता नाम पावन पावनेभ्यो विष्णु वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री गुरुदेव की की जय। जय। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। निताई गौर गौर हरि बोल हरि हरि बोल बोल हरि हरि बोल हरि बोल बोल निताई निताई गौर गौर हरि हरि बोल बोल हरि बोल हरि बोल हरि गौर प्रेमानंदे हरि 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 बोल। बोल बंद कर जय श्री गुरु रंगंदर विगाग्रधर राधा गोविंद गोपनाथ मदन मोहन से की जय। जय इतलीला प्रभुष्ट भक्ति सर्व सिद्धांत गोस्वामी महाराज की जय। इतलीला भ्रष्ट भक्ति प्रज्ञान के सर्व गोस्वामी महाराज की जय। इतलीला भ्रष्ट भक्त वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय। इतलीला भ्रष्ट भक्त वेदांत वामन गोस्वामी महाराज की जय। भक्ति विश्ल गौर गोविंद महाराज की जय। भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की जय। सब परिकर गौर हरि की जय। हरि नाम संकीर्तन की जय। भक्तदेव तुलसीदेव की जय। श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जी की जय। अनंत कोटि गौर भक्त वृंद की जय। समागत गौर भक्त वृंद की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।